इस भाई ने कुछ दिन पहले टाइमिंग चेन डलाई थी, लेकिन वो फिर से आवाज़ करने लग गई है। क्या मिस्त्री ने उल्टे सुल्टे एक नट लगा दी है। इसका नट ये नहीं है, ये जो आप आगे का स्पॉकेट आता है उसका नट है। इसका नट अलग से अलग ही आता है भैया, 10 नंबर का। वो नट डाला नहीं और स्पॉकेट का नट डाल दिया। उल्टे सुल्टे नट लगाने से आपकी गाड़ी ख़त्म होती है भाई साहब, ध्यान रखो मिस्त्री, ध्यान रखो यार। ये चेन गाइड को बाहर निकालो, हाँ इसको निकाल लो ऊपर, चेन निकालो बाहर यार, ऐसे मत करो, चेन बाहर निकालो। हाँ वो मैग्नेट माँ के बाहर निकालो। अरे ऐसे बाहर नहीं आएगा। हाँ इस माँ की को एक बार बाहर निकालो, इसको अंदर की उधर कर देखो, बाहर निकालो इसको। हाँ गुड। अब हाँ दोनों नटों पे ठरका मारो आप, आराम से है, आराम आराम से। पीछे वाले पर ही मारो, नीचे वाले है ना इसके ऊपर ही मारो। हाँ ठरका मारो। हाँ गुड। वो सीता बहुत है। खोलो, पेच कस लगा खोलो, आराम से खुल जाएगा अभी। हाँ ये देखो आराम से खुल गया ना। नीचे वाला ही खोलो। और प्लस से ऊपर वाला मुंडा पकड़ के खींचो बाहर, नीचे वाला ही पकड़ो, नीचे वाला को बाहर खींचो। हाँ ऊपर वाले को खींचो। ये देखो आराम से आ गई है। ओहो इसका टाइमिंग पंप का पुश रबर टूटा हुआ है ना। क्या ये नया डाला नहीं, ऑयल भी मुझे सस्ता लग रहा है इसमें। देखो कितना काला है, चीकना से नहीं इसमें। इस रोड को खोलो एक बार, 14 का हैंडल रूट का लगा के रोड को बाहर निकालो। ये पुश रबर टूटा हुआ है इसका। हाँ ये उन्होंने टाइमिंग डाली थी तब चेंज नहीं किया है। ये क्या कड़क पड़ने की वजह से टूट गया। ये कड़क था पहले भी, उन्होंने ध्यान नहीं दिया और दूसरा नहीं डाला था। ये एक ज़्यादा पैसे नहीं, 5-10 रुपये का आता है भाई। ये छोटी सी चीज़ मिस्त्री, ध्यान रखो आप। और इसको खोलो, बाहर काटो टाइमिंग पंप को। हाँ बाहर निकालो आप। ये क्या छोटी छोटी चीज़ मिस्त्री नहीं डालते तो फिर क्या मतलब है यार। ये टाइमिंग चेन फिर से आवाज़ करने लगी, कुछ दिन पहले डाली थी। ज़्यादा नहीं, 5-10 रुपये का आता है यार। बाहर निकालो सब को। ये आधा टूट गया नहीं, आधा ये लगा। ये क्या असल में कड़ा पड़ गया, कड़क, बड़ा कड़क पड़ गया था। पहले भी ध्यान नहीं दिया था, इस पर टूट गया। इस रबड़ को बाहर निकाल कर दूसरा डालो, पुश रूट। हाँ बस ठीक है, लगा दो फिर से अंदर से। वो ऊपर अटक गई, आराम से डालो आप। रोड को ऊपर काटो पूरी। हाँ क्या करो, किधर बता रहे हो यार, इधर रखो ना फ़ोन में। सापट ऊपर अटकी हुई। हाँ इसको बाहर निकालो उंगली से। हाँ बस लगा दो, नट लगा दो, वैसे लगे। हाँ लगा दो। बस नाइट टाइट कर दो है, इसको टाइट करो। बस बस बहुत है भाई। हाँ पंप ओके, दबा के चेक लिया। हाँ सही ओके। इसका सामान धो लो, एक काम करो, प्लेट दो, सील को बाहर निकालो आप भाई। सील को बाहर निकालो, साफ कर ले, नहीं तो लीक होने लग जाएगी। हाँ बाहर निकालो इसको, पेच कैसे निकालो आराम से, आराम से यार, लगा लोगे हाथ पे। हाँ